पुट के छाड़ती है तो सारी टुटी पई है। इहदा कोई वाली वारस हैगा कि नहीं? हुण सारा मूँह तो कट्टा पिंडा जो भी आई उड उड के सामना करना पै रहा सी। इस दे चलदिया जदों लोकां दे कहन दे बावजूद प्रशासन ने गल ना सुनी तां लोक आप इकट्ठे होए अते सड़क दी रिपेयर लई आप ही पैसे इकट्ठे कर रहे ने। इस मौके जानकारी दिंदिया चरणजीत सिंह पहलवान अते इलाका निवासियों ने कहा कि सड़क नूं बनाउण लई असीं हुण तक संबंधित अधिकारियों नूं मिल के कई बार फरियादां कर चुके हैं पर सारे ही अधिकारियों ने लारे लप्पे लगाए ने, होर कोई काम नहीं किया। मेरा नाम जी चरणजीत सिंह महानती पहलवान, वार्ड नंबर पुरानी 22 दा सेवादार जो कि हुण 28 आ। मामला यह हैगा जी, जदों की आप सरकार बनी है गल्लां बदलाव दियां करदियां सी। तुहानूं मैं दसना चाहुंदा वां कि बदलाव तो हो ही गया आ, जो कि एक सरकारी काम तुसीं वेख भी सकदे हो, तुसीं खुद आप वेख्या आ कि सरकारी काम जो एक हैगा असीं वो आप प्राइवेट काम करवा रहे हैं मजदूरों कोलों। आप साढ़े वर्कर टाइलां चुक चुक के ला रहे आ, जो कि एक जिन फर्ज जिन्हां दा हैगा सरकार दा, जिन्हां नूं करवाउणा चाहीदा सी वह करवा नहीं रहे, तो आप प्राइवेट बंदे लवा के ही काम करवा रहे हैं। रोड की होया कि एक इतने पाइप ही वाटर सप्लाई की जो टुट गई ही, अज तो 2 महीने पहलों की गल आ, उदों की सारी चौंक टुटा ही होया। तो आप ही वेख्या है कि सन सिटी मोड़ तो लैके काफ़ी अगों तक जी अपना मोगमपुरे तक चौंक है जोड़ा, उतों तक इतों कोई पिछले थले नीचे पाइप पई आ, सारी सड़क पुड़ती आ, बनी बनाई सड़क ही जी पुड़ती आ। इतों के लोग इन्ने परेशान होए पे आ, इन्ने ज़्यादा परेशान होए पे आ, कई वेख्या मैं दुकान से दुकानदारी गाहकदारी घट गई आ, सवेर तो लैके शाम तक घटा ही घटा घटा ही घटा। बड़ी बार असी अपना दफ्तर जाके भी दस्या कि चलो ठीक है जे तुसी सड़क पुट्टी आ, इत्थे पानी दी कोई ना कोई पानी तरोंकिया जाए जां किसे ना किसे तरीके जां सड़क दोबारों बनाई दित्ती जाए, पर सरकार दे कान ते कोई जू नहीं सरकदी। इत्थों दे मैं वेख्या कई हुण असीं सवेर तो शाम अपने दफ्तर ही बैठदे आ, सानूं अपने मूँह बन्ने पैंदे आ कि कोई ना कोई इह बीमारी दा शिकार ना हो जाइए। ਸਾਡੇ ਇਸ ਹਲਕੇ ਦੇ ਆਪਣਾ ਜੀਵਨਜੋਤ ਕੌਰ ਜੀ MLA ਮਿਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ? ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ ਜੀ। ਏਰੀਏ 'ਚ ਵੇਖੋ ਜੀ, ਜਦੋਂ ਦੇ ਜਿੱਤੇ ਆ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਵਾਰਡ 'ਚ ਤਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚੇ, ਅਤੇ ਚਲੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਵੋਟਾਂ ਬਦਲਾਵ ਨੂੰ ਪਾਈਆਂ ਸੀ ਪਰ ਇੱਥੇ ਬਦਲਾਵ ਤਾਂ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਆ। ਗੁੰਡਾਗਰਦੀ ਸ਼ਰੇਆਮ ਵੱਧ ਗਈ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਿਆ ਹੀ ਹੋਊਗਾ, ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਹੀ ਗੱਲ ਆ, ਮੇਰੀ ਵਾਰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਵਾਸੀ ਪਰਿਵਾਰ ਹੀ ਜੋ ਰਾਤ ਦੇ 11-12-1 ਵਜੇ ਆਪਣੇ ਹੋਟਲਾਂ ਹੀ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਵਾਪਸ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਆ, ਡੇਲੀ ਦੀ ਗੱਲ ਆ, ਲੁੱਟਾਂ ਖੋਹਾਂ ਡੇਲੀ ਹੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਆ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਇਸ ਮਲਕੀ ਬਦਲਾਵ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ, ਬਦਲਾਵ ਫਿਰ ਇਹੋ ਹੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਆ। ਬਦਲਾਵ ਇਹ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਆਪਣੇ ਵਿਆਹ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਆ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਿਆ ਬਦਲਾਵ ਕੀ ਹੈਗਾ ਆ ਕਿ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪਣੇ ਹੀ ਨੇਤਾ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੜੇ ਜਾ ਰਹੇ ਆ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਇਹ ਜਿਹੜੇ MLA ਹੈਗੇ ਆ, ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣਾ PA ਜਨਤਨ ਕਰਨ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ PA ਕਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਆ। ਹਾਂਜੀ, ਇੱਕ ਮੈਂ ਹੋਰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਜਦੋਂ ਕੋਈ MLA ਫੜਿਆ ਜਾਂਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਇਹ ਦੱਸਦੇ ਆ ਕਿ ਚਾਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ MLA ਦੇ PA ਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ PA ਹੈਗਾ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਦੱਸ ਦੇਣ ਕਿ ਸਾਡਾ ਇਹ PA ਹੈਗਾ ਆ। ਰੋਡ ਵੇਖੋ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਆਪ ਵੇਖੋ ਹਲਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੈਸੇ ਤਕਰੀਬਨ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਕੰਮ ਹੋ ਰਹੇ ਆ, ਵੇਖਿਆ ਇਹ ਪਿਛਲੇ ਟਾਈਮ ਜਦੋਂ ਸਰਦਾਰ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਜੀ ਉਦੋਂ ਦੇ ਹੀ ਟੈਂਡਰ ਲੱਗੇ ਆ, ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਕੋਈ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੀ ਆ ਕੋਈ ਨਵਾਂ ਟੈਂਡਰ ਲੱਗਾ ਹੋਊਗਾ। ਪਰ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾਂ ਕਿ ਚਲੋ ਜੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੋਟਾਂ ਪਾਈਆਂ ਆ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਹ ਸੋਚ ਕੇ ਵੋਟਾਂ ਪਾਈਆਂ ਸੀ ਕਿ ਕੋਈ ਤੀਸਰੀ ਧਾਰ ਆਊਗੀ ਬਦਲਾਵ ਕਰੂਗੀ, ਪਰ ਬਦਲਾਵ ਇੱਥੇ ਉਲਟੀ ਹੋ ਗਿਆ ਆ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾਂ ਕਿ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨ ਦੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਦਾਅਵੇ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਵਾਂ ਕਿ ਇਹ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ 3-4 ਸੀਟਾਂ ਹੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਗੇ, ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਧ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਤਲਬ ਕਿ ਹੈ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣ ਜੋ ਹਾਲਾਤ ਆ। ਕੀ ਨਾਮ ਤੁਹਾਡਾ? ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਮਮਤਾ। ਕਿਹੜਾ ਲੱਗਾ ਜੀ? ਰਜੇਸ਼ ਨਗਰ। ਕੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ? ਮੁਸ਼ਕਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਸੜਕ ਪੁੱਟ ਕੇ ਛੱਡਤੀ ਆ ਅਤੇ ਸਾਰੀ ਟੁੱਟੀ ਪਈ ਆ, ਕੋਈ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਵਾਲੀ ਵਾਰਸ ਹੈਗਾ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਬਣਾਉਣਾ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਵਾ, ਸਾਰਾ ਮੂੰਹ ਤਾਂ ਘੱਟਾ ਪਿੰਡਾ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਈਦਾ ਉੱਡ ਉੱਡ ਕੇ, ਲੰਘਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਸਕੂਟਰਾਂ ਤੋਂ ਕਾਰਾਂ 'ਚ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਸਹੀ, ਗੱਡੀਆਂ ਸਭ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਕੋਈ ਬਦਲਾਵ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਕੋਈ ਬਦਲਾਵ ਨਹੀਂ ਆ। ਕੋਈ ਵੀ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਝਾੜੂ ਨੂੰ ਵੋਟ ਪਾਵਾਂਗੇ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਘਰ ਘਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਹ ਪਹੁੰਚਾਵਾਂਗੇ ਉਹ ਪਹੁੰਚਾਵਾਂਗੇ, ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆ, ਕੋਈ ਸੜਕ ਨਹੀਂ ਆ, ਕੋਈ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਆ।
इस तरह ही चलन दिया। कोई बीबिया हजार रुपया नहीं एवं ना दे लारे है। कोई नहीं जो इन्होंने कौंसलर दिया वोटा खिलार खिलारना ना उदो इन्होंने कहना आ जाओ तुम हजार हजार देने तो बीबिया भी बड़िया सियाणिया हो गई हूँ। कोई नहीं वह तो उदो नहीं आई जदों वोटा पैनिया ही उदो नहीं आई तो हूँ उन्हें कितों आना। चाहते यो है कि सड़क बननी चाहिए है सड़क तो बहुत अं परेशान हाँ। सर मेरा नाम सुभाष चंद्र उर्फ पोपी करके मैं सारे लोग जानते हैं तो मेरा वार्ड नंबर 22 न्यू रजेश नगर। देखो जी इतने ना कुछ चेर पहलों जी कंपनियां एक तारा पा के गई सारिया पाइपा तोड़तियां जी पानी का सारे अपने बुरा हाल हो गया जी लोग सारे अपने तौर उत्ते जो ठीक कर दे तुम शायद देखा भी होएगा कि जो अपने मतलब कहता पा के गए करके गए सड़क तोड़ गए तो अं अपने मतलब घट्टा मिट्टी इन्ने गए कारपोरेशन ने भी नहीं ध्यान दी कि जोड़े ठेकेदार जोड़े काम करके जाते हैं वो की प्रॉपर काम कर रहे हैं तो अं जो आप अपने जो है वो रिपेयर कर रहे हैं काम कर रहे हैं जी तो सू एक दो महीने हो गए लगभग जी ये कोई जो है जी प्राइवेट कंपनी ने अपने जी हैगी कोई तार लगानी सी जी। हाँ जी बहुत ज़्यादा मुश्किल आ रही है जी तुम देख रहे हो तुहाडे सामने ही है जी कि सारी सड़क टुटी हुई है चौंक टुटिया होया जी सर गाखी का तो फर्क पिया ही आ पर सर लोगों की हैल्थ जी कि ज़्यादा खराब नहीं हो रही होगी घट्टा मिट्टी लोगों के अंदर जा रहा जी तो म्यूनसिपल अधिकारियों का फर्ज बनता कि वो जो हो ये वेखन के जो ठेकेदार काम करते हैं प्रॉपर सही ढंग ना काम कर जोड़ा हैगा सड़क में रिपेयर भी कर जो काम कराया था जी अभी मंग रखते हैं कि जोड़े अपने है ने म्यूनसिपल कमिश्नर मानयोग म्यूनसिपल कमिश्नर जी वो इस वल ध्यान देन यह भी देखने के थले अधिकारी भी की काम कर रहे हैं थले की अधिकारी जोड़े अही लोग काम करते अं आप इटा ला रहे हैं बना रहे हैं से सुनते भी खदशा कि जो हेठले अधिकारी ने ये अपने जाली बिल पा रहे हो पैसे बना रहे हो इस बार भी ध्यान दिता जाए आदमी पार्टी सत्ता चाहिए उन्होंने भी बेनती करता कि वो जड़े है जो लोगों के जेन्युइन मुद्दे भी है उन्होंने भी ध्यान देन जी साढ़े एम एल ए इतने नज़र आने तो मिलने जी साढ़े को अभी सूँ पता नहीं साढ़े एम एल ए कितने है जी साढ़े एम एल ए जी अपने मैडम जी अपने जी उन्हों का ना है जी ना ही उन्होंने भुल गया इतने आने मैडम नवजोत कौर जी ये साढ़े को मैडम आने पता हो जी अं तो उन्होंने कदम अपने इस इलाके कद नज़र ही नहीं आते पर जो नहीं भी नज़र आना लेकिन जो काम सही ढंग हो जी जो लोगों ने परेशानियां ना हो जी बहुत ज़्यादा उम्मीदा जी सूँ अज भी अभी तो उन्होंने बेनती करते हैं कि वह कृपा करके ध्यान देन कि लोगों की जोड़े आ सही जेन्युइन जो मंगा ने हाँ जी उन्होंने जरा वो ध्यान देन तो लोगों के मसले हल कर लोगों का कहना कि आम आदमी पार्टी को भारी बहुमत नाल बड़िया उम्मीदों नाल जताया सी पर बदलाव सिर्फ विधायकों अते मंत्रियों का है आम जनता अज तक परेशान है। हकीकत टीवी पंजाबी लई अमृतसर तो हरजीत गरेवाल की रिपोर्ट।